ओम। आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज मैं एक नया टिप्स लेकर के आया हूँ आपके बीच। पुराना से पुराना ड्राई कफ, सूखा खांसी, जिसको ज़्यादा बढ़ जाने पर कुकुर खांसी भी कहा जाता है, मात्र 3 दिन में ठीक करने का उपाय। तो आइए इसका उपाय नेचुरल ट्रीटमेंट के द्वारा बताने जा रहा हूँ। आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरे नीचे दिए गए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाएं, क्लिक करें, सब्सक्राइब करें, अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर करें, कमेंट करें, बेल आइकन को भी दबाएं ताकि मेरे द्वारा जारी किया जाने वाला अगला वीडियो और नोटिफिकेशन आपके पास बहुत जल्दी पहुंच जाए। आइए, कफ क्यों होता है, सूखा खांसी क्यों होता है? अधिक गर्मी, अधिक ठंडी और लंग्स की कमजोरी से। गर्मी अगर बहुत है, उसमें बहुत लोग क्रीम खाते हैं, ठंडा पदार्थ का सेवन करते हैं, तो सर्द उनका इफेक्ट हो जाता है, यानी किसी कारणों से लंग्स से प्रभावित हो जाता है। क्योंकि खांसी ये लंग्स से संबंधित है। आइए, लंग्स को कैसे टॉनिक दिया जाए ताकि इस खांसी को दूर किया जाए। तो सबसे पहले हम बता देना चाहते हैं बहुत इजी वे में। ये शिवलिंगी मुद्रा है। शिवलिंगी मुद्रा, इसको 2 टाइम करेंगे 5-5 मिनट, और 5 मिनट के लिए सूर्य प्राणायाम भी कर लेंगे। सूर्य मुद्रा लगा लेंगे। जो क्रिया के बाद कुछ एक्यूप्रेशर टिप्स है, बहुत सहज, बहुत आसान, अलग से समय भी नहीं देना पड़ेगा। वो क्या है? ये कंधा और छाती का उठा हुआ भाग जो है, इसके सटे बगल में, इसको जो है हम मसाजिंग प्रेशर करेंगे। इसको खांसी हो गया है, सूखा बहुत परेशान है, रात दिन ढाई ढाई करता है, आदमी थक जाता है, लाचार हो जाता है, तो इसको मसाजिंग प्रेशर हम करेंगे। यहाँ पर कम से कम 20 बार करेंगे। जब बहुत पुराना है, ज़्यादा है, तो 2 मिनट भी करेंगे तो ज़्यादा फायदा होगा। उसके बाद अब हम चलेंगे, ये जो कलाई है, कलाई से 3 अंगुली बीच, 3 अंगुली तक के अंदर में कलाई का सब पॉइंट्स है। या कलाई पर 3 अंगुली के एरिया में ही बहुत सा ऑर्गन्स का स्विच है। तो इसके ठीक पीछे ये गड्ढा जो भाग है, गड्ढा, यहाँ पर हम प्रेशर देंगे। या तो पंपिंग प्रेशर देंगे 120 बार, नहीं तो 16-16 बार क्लॉकवाइज मसाजिंग, फिर एंटी क्लॉकवाइज मसाजिंग करेंगे। इसके बाद तब चलें गर्दन के पीछे। गर्दन के पीछे वाला भाग जो है, यहाँ मसाजिंग करेंगे। ये जो उभरा हुआ भाग है उस पर भी, और गड्ढा जो है बीच में, इस पर भी करेंगे। इसके बाद टेनिस बॉल रख करके, पीठ के बल सो करके, रीढ़ की हड्डी के साथ में रोलिंग करेंगे। इसके बाद ये करने के बाद भी एक दवा ही बता देना चाहते हैं। दवा 2 टाइम खाना है, लेकिन शर्त है कि दवा खाने की आधे घंटे तक पानी नहीं पीना है। दवा बहुत आसान है, और यह दवा कोई केमिकल दवा नहीं है, ये प्राकृतिक नेचुरल मेडिसिन है। सबके घर में सब कोई बना सकता है। कच्चा लहसुन का छिलका उतार देंगे, 15-20, बड़ा बड़ा दाना है तो 15-20 दाना, छोटा छोटा है तो ज़्यादा ले लेंगे। छिलका उतार देंगे, और तवा पर इसको रोटी सेका जाता है, बिना कोई तेल डाले हुए, इसे सूखा धीरे धीरे उसको भूनेंगे। भूनते भूनते जब काला पड़ जाएगा, जब लहसुन भून कर काला पड़ जाएगा, तो उसको उतार देंगे। ठंडा होने के बाद उसको कुछ देंगे, बिल्कुल भस्म हो जाएगा, राख जैसा हो जाएगा, पूरा राख बना देंगे। और उस राख को मात्र आधा चम्मच, सियाने के लिए आधा चम्मच, और छोटे बच्चा के लिए 1 बूंद ही हाथ में चला देंगे। ये आधा चम्मच
ये करीब में हो गया। उसको एक बर्तन में रखेंगे और इसमें आवश्यकता अनुसार मध मिला देंगे, शहद डाल देंगे जितना हमें मिल जाए। इसको मिला देंगे। तो ये शहद डाल दिए, लहसुन के भस्म में मिला दिए, अभी दवा तैयार हो गया। अब इसको जो है चम्मच से उठा करके पेशेंट को खिला देना है, लेकिन आधे से 1 घंटे तक खाने के बाद में दवा पानी नहीं पीना है। सुबह खाली पेट ये खुराक, रात्रि भोजन करने के बाद में सोने जाएंगे बिछावन पर तब खिला देंगे। ये 2 टाइम खिलाना है, सुबह खाली पेट और रात्रि भोजन के बाद सोने से पहले खा करके सो जाना है। अगर 15 दिन के अंदर का सूखा खांसी है तो 3 दिन में बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। अगर बहुत पुराना है तो 10 दिन भी दवा खा सकते हैं, क्योंकि बहुत दवा खाए, बहुत उपाय किए, ठीक नहीं हुआ, तो मेरे बताए गए प्राकृतिक नुस्खा का इस्तेमाल करें, नेचुरल मेडिसिन का इस्तेमाल करें, बिना कोई साइड इफेक्ट के लाभ ही लाभ, और तब इसका आनंद उठाएं। इसी के साथ फिर मैं अगले वीडियो में कुछ नया टिप्स लेकर के आपके बीच आऊँगा। तब तक के लिए विदा चाहता हूँ। धन्यवाद।